सबको राम राम। देख रहे हैं मैं उत्तम प्रकाश तो न्यू ब्लॉग लेके आया। देख रहे हैं मेरा रूम में सब आ गया ड्यूटी में। मैं अब भी जाएगा ड्यूटी में। मैं जा रहा है मेरा भैया भाभी जी के साथ, मेरे को ड्यूटी में दे रहा है। अभी इधर बहुत टाइम पे जाने के लिए रुका, सब लोग बहुत बात कर रहे इधर। इसके बाद मैं जा रहा है, मैं तो छोड़ के चला गया इधर ही। मैं अभी अंदर जाएगा कंपनी का, देख रहे हैं अभी जा रहा है। नाइट होगा, अभी मेरा नाइट शिफ्ट चल रहा है, इसके लिए अभी मैं निकल गया, कोई वीडियो नहीं क्लिप लिया। इसके बाद मैं जा रहा है रूम, देख रहे हैं अभी बहुत गर्मी लग रहा है, इसके लिए मैं देख रहा है जा रहा है इधर ही। मैं इसके लिए वो मेरा रूम का पास मंदिर है, मैं आज के मार्केट से जैसा इधर ही जा रहा है मेरा रूम। इसके बाद मेरा रूम आ गया। इसके बाद मैं जा रहा है अंदर मेरा रूम का, देख रहे हैं अभी मैं सो जाएगा। सबको बाय बाय।